हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आई फिक्स इट फॉर यू। तो आज हम आप लोगों के सामने एक न्यू वीडियो लेके आए हैं। जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, यहाँ पे है एक मैकबुक जिसमें प्रॉब्लम ये था कि इनका एसएसडी पूरी तरीके से क्रैश हो चुका था। तो हम लोगों ने उसे सॉफ्टवेयर करके देखा बट वो सॉल्व नहीं हुआ और अभी हम लोगों ने इनका एसएसडी रिप्लेसमेंट करके देखा और ये रहा मैकबुक जो कि प्रॉपर तरीके से अब चलने लगा है। इससे पहले क्वेश्चन मार्क्स आ रहे थे यहाँ पे। आपके भी मैकबुक में एसएसडी से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप हमारे स्टोर पे विजिट कर सकते हैं, या फिर आपको अपना स्टोरेज बढ़ाना हो तो भी आप हमारे स्टोर पे विजिट कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।